उसके होट का तिल उसकी आखों का काजल उसके माथे की बिंदिया और छंचन करती पैरों की पायल ये अदाएं उसकी मुझे दिवाना बनाती है पर उसकी एक अदा करती है घायल जब दिखाती है नकरे और कहती है चल पागल किसी को किसी की फिकर नहीं इस फरेब की दुनिया में कोई किसी से एकम नहीं ये दंत फरेब हमें भी आते हैं मर जाएंगे तुम्हारे बिना ये कहने वाले भी बहुत आते हैं ये दंत फरेब हमें भी आते हैं मर जाएंगे तुम्हारे बिना ये कहने वाले भी बहुत आते हैं हमसे भी किया था वादा किसी ने पल भर में तोड़ दिया फिर वो वादा उसी ने और तोड़ कर रिस्ता मजबूरी बताती है करती है कॉल कहती है बहुत यादाती है करती है कौल कहती है बहुत याद आती है जब तोड़ना ही था तो रिस्ता बनाया ही क्यों जब छोड़ना ही था तो फिर मुझे अपनाया ही क्यों एक नया था कि नजाने आजकल क्या हुआ है मेरी महबत को बड़ा ही नायाव तौफा मिला है मेरी महबत को कल तक तो मैं उसका सबसे अजीज था हब कोई और आ गया है पसंद मेरी महबत को ये जिन्दगी किसी को खुशी तो किसी को गम देती है और हो तो जाती है महबत हर किसी को पर मुकमल किसी किसी की होती है और एक सुनिए है कि रीजन पर लिखाता है कि तेरी याद आती है तो खुला आस्मान देखता हूं कि तेरी याद आती है तो खुला आस्मान देखता हूं कुछ यहूं तेरे मेरे बीच की मजबूरी को देखता हूं और बहुत कोसता हूं इस धरम और जाती को और बहुत कोशता हूँ इस धर्म और जाती को जब खुद को हिंदू और तुझे मुसल्मान देखता हूँ एक ता अपना के एक नजम छूटी सी कि अपनी अधूरी कहानी का दूसरा पार्ट लिख रहा हूँ मैं कैसे समाला है खुद को तेरे जाने के बात हर लिवाद लिक रहा हूँ मैं उन दिनों रातों को ठीक से मैं सोता नहीं था तुझे याद करने के अलाबा कोई और काम नहीं था गल्ती मेरी थी जो मैंने तेरा इntजार किया हाँ मैं एक रार करता हूँ मैंने एक पत्थर से प्यार किया धीरे धीरे से मुझे अब होस आने लगा है उसके लोटाने का वहम अब जाने लगा है रातों को नींदे अब जल्दी आने लगी है शायद उसकी यादे अब कम आने लगी है रातों को नीने अब जल्दी आने लगी है शायद उसकी यादे अब कम आने लगी है ऐसा नहीं है कि तेरी अब चाहत नहीं है चाहत तो है पर तुझे पाने की नहीं है चाहत तो है पर तुझे पाने की नहीं है मुरे छोडने का अफसोस एक दिन मनाएगी तू ये जो कुछ खास पर नशमे पढ़ रहा है ये मेरा दिवाना था अपनी सहीलियों को एक दिन बताएगी तू गुना इतने और ऐसे हैं तेरे जिसकी कोई माफी नहीं है अभी तो बहुत कुछ लिखोंगा तारीफ में तेरी इतना काफी नहीं है कसूर नहीं था फिर भी दोशी ठेराया गया एक इल्जाम जूटा मुझे पर लगाया गया और भला कैसे लड़ता मैं अपने हकी लड़ाई आखिर मेरा वकील भी उसी का आशिक पाया गया